हेलो फ्रेंड्स, आयुर्वेदा एंड मेडिसिन चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा छाती के अंदर अगर आपको बलगम जमा हो जाती है या गले के अंदर बलगम जमा हो जाती है तो उसे आप किस तरह से बाहर निकालोगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको इसके कारण लक्षण बताए थे। आज मैं आपको इसके कुछ और घरेलू उपाय बताऊंगा जिनका इस्तेमाल करके आप बलगम को पूरी तरह से ख़त्म कर सकते हैं और छाती के अंदर की बलगम भी है तो भी पूरी तरह से बाहर निकल जाएगी। सबसे पहला आयुर्वेदिक उपचार है शहद का इस्तेमाल। शहद के अंदर एंटीवायरल जीवाणुरोधी गुण पाए जाते हैं। यह एक लोकप्रिय घरेलू उपचार होता है। शहद को बलगम निकालने के लिए अचूक दवा कहना गलत नहीं होता है। दोस्तों, अगर आप रोज़ाना शहद का इस्तेमाल करते हैं तो कुछ ही दिनों के अंदर आपके जो गले के अंदर या छाती के अंदर जो बलगम जमा है वो पूरी तरह से बाहर निकल जाएगा। यदि किसी व्यक्ति को बलगम की समस्या है तो इसे दूर करने के लिए हर 3 से 4 घंटे के अंदर एक छोटा चम्मच शहद का इस्तेमाल करना चाहिए। इससे दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा आप कुछ प्रकार की जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करें, जैसे कि आप लहसुन, अदरक, मुलैठी की जड़, अजवाइन, सौंठ, काली मिर्च, तुलसी, दालचीनी की छाल, पुदीना, लौंग, इनमें से आप किसी भी एक का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आपकी कफ को बाहर निकालने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इसके अलावा दोस्तों आप चाहें तो इन प्रकार के तेलों का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ आवश्यक तेल होते हैं जो छाती में बलगम को ढीला करने में और सांस लेना आपको आसान बनाने में मदद करते हैं। इसलिए दोस्तों, बलगम की समस्या से अगर आप परेशान हैं और सांस लेने में आपको दिक्कत है तो आप तुलसी के तेल, दालचीनी का तेल, पुदीना का तेल, रोजमेरी का तेल, टी ट्री ऑयल, अजवाइन के फूलों का तेल, अजवाइन की पत्तियों का तेल, इन सभी तेलों का इस्तेमाल करें। इन तेलों का इस्तेमाल करने से सांस के माध्यम से आप सीधे अंदर ले सकते हैं या भाप के द्वारा सांस लेते हुए बलगम को हटाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, जो भी मैंने आपको तेल बताए हैं इनमें से बहुत ही अच्छे तेल होते हैं। इसमें दोस्तों आपको तरीका क्या है, तरीका मैं आपको बता देता हूँ। एक या अधिक तेलों को, जो भी मैंने तेल बताए हैं इनमें से आप 1 या 2 तेल को 12 बूंदों को 1/4 कप नारियल तेल के साथ मिलाएं। अब इस मिश्रण को आपको अपनी छाती पर लगाना है। कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से आपकी छाती के अंदर जो बलगम जमा है वो पूरी तरह से बाहर निकल जाता है। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। इसलिए दोस्तों, आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। फ्रेंड्स, इसके साथ ही अगर आपको हेल्थ से संबंधित किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो आप बेझिझक होकर हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हम पूरा प्रयास करेंगे आपकी प्रॉब्लम को दूर करने का। चलिए दोस्तों, अब हम आपसे विदा लेना चाहते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।